बोलती है? माँ। बफेलो कैसे बोलती है? माँ। डॉगी कैसे बोलता है? माँ। डॉगी। बो। ओ। मंकी। ओ ओ ओ। और क्रो कैसे बोलता है? काऊ काऊ काऊ। और पिजन। पिजन। कैसे बोलते हैं? पिजन कैसे बोलती है? माँ। गुटरुकू गुटरुकू। और कोयल कैसे बोलती है? कू कू। और मंकी हो गया ना? कुछ नहीं हुआ बेटू। और गोट कैसे बोलती है? गोट। हॉर्स कैसे बोलता है? बोलो। डक कैसे बोलती है? क्वैक क्वैक। डोंकी कैसे बोलता है? नाचू। नाना कैसे बुलाते हैं बाबू को? और मामा जी कैसे बुलाते हैं? मामा बाबू को कैसे बुलाते हैं? नानी कैसे बुलाती है? मम्मी। नहीं जाने दो, सोने दो, टायर्ड हो गई। नहीं टायर्ड हो गई, जाने दो। वो बता दो बाबू। नाना जी का क्या है? नाना जी का। राजा बेटा, राजा बाबू, और नानी जी का क्या है? सोना, मामा जी का क्या है? बेटा, मामा जी का। बेटा, रामुन। मामा जी का क्या है? मामा जी का क्या है बाबू? पहले बताओ मामा जी का क्या है? राजा बेटा। हटाते हैं पहले। मामा जी का क्या है बाबू? बता दो। राजा बेटा। मम्मी का क्या है बाबू? अन्ना मामा का हीरा मोती। फ्रॉक कैसे बोलता है बाबू? टर टर। और माउस कैसे बोलती है? माउस कैसे बोलती है? माउस कैसे माउस कैसे बोलती है? नहीं बोलते। हाँ कैसे बोलता है? तू नहीं बोलते। माउस कैसे बोलती है? नहीं, मैं तक नहीं बोलती। ना नहीं बोलती है। टाटा। हाँ टटर टटर बोलती है। हाँ। और माउस कैसे बोलता है? माउस। हाँ। और डोंकी कैसे बोलता है? डोंकी। डोंकी। डोंकी कैसे बोलता है? मंकी मंकी मंकी। और स्क्वारल कैसे बोलती है?